दोस्तों ज्यादा काम करने के बाद जब उंगलियों में दर्द हो तो नकल्स क्रैक करना सबको पसंद है, लेकिन कुछ लोग इस चीज को बोन के लिए हार्मफुल मानकर इस चीज को करना ही बंद कर देते हैं। लेकिन दोस्तों हम आपको बता दें कि नकल्स क्रैक करना बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है। असल में हमारे शरीर के जॉइंट्स में फ्लूइड होता है। जब भी हम ज्यादा मूवमेंट करते हैं तब वैक्यूम क्रिएट हो जाता है और इसी वजह से जॉइंट्स में कुछ बबल्स भी फॉर्म हो जाते हैं और जब हम नकल्स क्रैक करते हैं तो ये बबल्स फूट जाते हैं और उंगलियां चटकने की आवाज आती है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।